हाय फ्रेंड्स। तो जैसा कि हमने आपको फर्स्ट पार्ट में दिखाया था कि ये बैटरी हमारे पास रिपेयर के लिए आई थी। इसका टोटल 5 सीरीज ख़राब था, लेकिन हमने बैलेंस किया है तो 3 सीरीज अभी फ़िलहाल कामयाब हो चुकी है। तो हम नहीं चाहते कि कस्टमर का एक्स्ट्रा खर्चा आए, तो हमने सारी पुरानी सीरीज को एक तरफ कर दिया। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये बीच की जो सीरीजें ख़राब थी उसको हमने लाके साइड में डाल दिया, ताकि न्यू सेल साइड में रहे। अब फिर अगर ख़राब होता है तो हम साइड से चेंज कर पाएंगे। जैसा कि देखते हैं, देखिए हमने इसको पूरी तरह से रिपेयर कर दिया है। अब हम इसमें कर रहे हैं BMS इंस्टॉल। BMS इंस्टॉल करने के बाद हम आपको दिखाते हैं बैटरी कैसे वर्क करती है, क्या माइलेज है, क्या वोल्टेज है। हम आपको नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करके बैटरी को दिखाते हैं। अगर आपको भी किसी भी बैटरी को रिपेयर करवाना हो तो SK लिथियम में संपर्क कर सकते हैं। थैंक यू दोस्तों।